अक्सर करके पूछते ही हैं कि आप लोग भारत की क्या सेवा करते हो। पीपल ऑफन डू एस्क हाउ डू यू सर्व भारत, क्योंकि पूछने वाले समझते हैं कि हॉस्पिटल खोलना बड़ी भारी सेवा है, स्कूल कॉलेज खोलना बड़ी भारी सेवा है, धर्मशालाएं बनाना बड़ी भारी सेवा है। इट इज बिकॉज those who ask think opening hospitals is a very great service, opening a school or college is a very great service, building dharmashalas is a very great service. Dharmashala means a rest house for travelers and pilgrims. Lekin baap kehte hain, but the father says ki ye sansar ek shashti roopi vriksh hai, this world is like a tree. इस वृक्ष में 500-700 करोड़ मनुष्य रूपी पत्ते हैं। There are 5-7 billion leaves like human beings in this tree. उन एक एक पत्तों को पानी देंगे। If you water each and every one of those leaves, सरसब्ज करना चाहेंगे तो पूरा सृष्टि वृक्ष सरसब्ज हो जाएगा। इफ यू ट्राई टू फ्रेशन देम विल द एंटायर ट्री लाइक वर्ल्ड फ्लरिश, स्टूडेंट इट वोंट। अच्छा चलो, पत्तों को पानी नहीं देंगे, टहनियों को देंगे, तनों को देंगे तो भी ये सारा सृष्टि रूपी वृक्ष है सरसब्ज नहीं हो सकता। अच्छा फाइन, इफ यू डोंट वाटर द लीव्स एंड वाटर द ब्रांचेस एंड स्टेम्स, इवन देन दिस एंटायर ट्री लाइक वर्ल्ड कांट फ्लरिश। अरे ये मनुष्य सृष्टि रूपी वृक्ष तो क्या, दुनिया के वृक्ष भी पत्तों पत्तों को पानी देने से सरसब्ज नहीं हो सकते। अरे लीव दिस ट्री लाइक ह्यूमन वर्ल्ड, even the worldly that is inner trees can't flourish if only their leaves are watered. कहाँ पानी देना है? Where should you pour water? Student, roots. जड़ों को पानी देना होता है। The roots are supposed to be watered. जड़ों को पानी मिलता है तो बीजों को स्वतः ही ताकत आ जाती है। If the roots receive water, the seed automatically receives the power. क्योंकि बीज जो है उसका तरीका तौर जीवन का यही है। जो गायन है कि दाना मना बीज, दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। Because the very process of growth of a seed is, it is sung that dana, that is a seed, khak mein milkar gule gulzar hota hai. That is, the seed gets mixed with the soil to create a garden of flowers. Jo beej hai, wo khak ban jata hai. Baba ne bhi bola. It turns into ashes. बाबा हैज ऑल्सो सेड। अब देखेंगे कौन राख बनते हैं और कितने बनते हैं। दे अभिमानी मेरी अधूपी मिट्टी को खाक बना दें, हड्डी हड्डी सेवा में लगा दें। नाउ वी शुड सी Who and how many become ashes? Who reduce the soil like body consciousness into ashes? That is, sacrifice every bone for service. Challenge diya. He gave a challenge. Ab dekhenge kaun nikalte hain aur kitne nikalte hain. अपने देह अभिमान को खाक करने वाले कितने निकलते। नाउ वी शुल सी
who and how many emerge who reduce their body consciousness into ashes? पक्का आत्माभिमानी बनने वाले कितने निकलते हैं? How many emerge who become firm in the soul conscious stage? तो जरूर दुनिया में 8 ही धर्म हैं, बड़े बड़े प्रसिद्ध है. So definitely there are just 8 major and famous religions in the world. बाकी तो ठेठ मठपंथ संप्रदाय हैं. As for the rest, the others are in fact religious sects and communities. नास्तिक हैं. They are atheists. आस्था रखने वाले, धर्म की धारणा करने वाले धार्मिक नहीं है. They aren't the religious people who have faith or the ones who assimilate the dharana of the religion. तो जवाब आता है. So you get an answer from this. दुनिया में ऐसी पक्की आस्था रखने वाले 8 बीज हैं. There are only 8 seeds in the world who have firm faith. जो सारी दुनिया को कंट्रोल करने वाले हैं. Who are going to control the entire world. 8 ही दिशाएं हैं. There are just 8 directions. उनको भारतीय शास्त्रीय परंपरा में अष्टदिग्पाल कहा जाता है. They are called Ashtadigpal in the Indian tradition of scriptures. Digpal means 8 protectors of the 8 directions. Dig माने दिशा. Dig means direction. वो बीज जो सारी दुनिया को गुले गुलजार बनाने वाले हैं. Those seeds are the ones who transform the entire world into a garden of flowers. संपन्न स्टेज वाले होने चाहिए कि 99.99% कमजोरी वाले भी हों तो चल जाएगा. Should they have a perfect stage or will it do if they are 99% or 99.5% perfect, that is, those who have weakness as well? है संपन्न स्टेज वाले होने चाहिए. They should have a perfect stage. ऐसी संपन्न स्टेज वाले जिनमें देह अभिमान का नाम निशान भी न रहे. पक्के सूर्यवंशी. Those who have reached such perfect stage who don't have even a trace of body consciousness in them are the firm Suryavanshis. Aise Suryavanshi, such Suryavanshis, jaise Surya apne ko bhi jalata hai, just like the sun burns himself as well, nirantar jwajulyaman rehta hai, it always stays illuminated. Aur kya karta hai Surya? And what else does the sun do? Student comments. कचड़े को सुखा देता है, जला देता है. It dries up, burns the dirt. इसलिए कवियों ने अपनी सात्विक स्टेज में गायन किया है. This is why the poets have praised about this in their सात्विक stage. भानु कृषानु. कृषानु माने आग. प्रशानु means fire. भानु माने सूर्य. भानु means the sun. भानु कृषानु सर्वरस खाई. भानु कृषानु सर्वरस खाई. सब प्रकार के रस, चाहे कितने भी बदबू वाले हों. All kinds of tastes, no matter how foul smelling they are. तिनको मंद कहत कोई नाई. इनको इतना कचरा खा जाते हैं, सुखा देते हैं दुनिया का, इनको कोई भी मंद बुद्धि नहीं कहता. They devour, dry up so much dirt of the world,
नो वन कॉल्स देम दोस विद द डल इंटेलेक्ट. नीच कहता है कोई? डज एनीवन कॉल देम डिग्रेडेड? है? आज भी भारतवर्ष में यज्ञ कुंड में अग्नि जलाते हैं. इवन टुडे इन द लैंड ऑफ भारत पीपल इग्नाइट फायर इन द सैक्रिफिशियल पिट दैट इज यज्ञ कुंड. सब कुछ स्वाहा करते हैं ना? दे सैक्रिफाइस एवरीथिंग इन इट डोंट दे? तो स्थूल अग्नि की बात नहीं है. सो इट इजंट अबाउट द इनर्ट फायर. ये तो ज्ञान अग्नि और योग अग्नि की बात है. इट इज अबाउट द फायर ऑफ नॉलेज एंड द फायर ऑफ योग. इसमें अपने देवान को क्या करना है? इन इट व्हाट आर यू सपोज टू डू टू योर बॉडी कॉन्शियसनेस? जला के खाक कर देना है. यू हैव टू बर्न इट इन टू एशेस. खाक हुई आत्माएं जो देवान को खाक कर देती हैं, उसे यज्ञ कुंड की खाक को भी बहुत श्रेष्ठ समझते हैं. द सोल्स हू बिकेम एशेस हू रिड्यूस्ड देयर बॉडी कॉन्शियसनेस इनटू एशेस, इवन द एशेस ऑफ दैट सैक्रिफिशियल पिट इज कंसिडर्ड टू बी एलिवेटेड. बहुत मान देते हैं. They value it a lot.